अच्छा अब सुरा निसा फ़ोर उसकी वन सिक्सटी वन आए थे व आख दिमलबा वन बअलीम للكافرين منهم अदाबन अलीम और इन्होंने रिबा को बढ़ोतरी को पकड़ा और तहकीक उसके बारे में वो मना किए गए थे और इन्होंने लोगों का बादल के साथ माल खाया और उनमें से काफिरों के लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है अच्छा अब यहाँ आया रिबा क्योंकि ये एक उसका एक जंग का एक एक बीच में एक पोर्शन बनता है इसलिए मैं रिबा का बताना चाहूँगा छोटी सी मैं बात बताऊँगा रिबा के मायने बेसिक मायने रिबा के मायने बढ़ोती इनक्रीज बढ़ना छोटा सी बात देखिए कि मार्शी में जो रिबा समझा जा रहा है और जो कुरान मजीद में बयान किया उसमें थोड़ा फ़र्क है एक छोटी सी मिसाल समझ लें आप रिबा क्या चीज है रिबा का मतलब होता है बढ़ोती यानी इंक्रीज तो एक आयत है कुरान मजीद में वो मैं पहले पढ़ देता हूं आपको वो है सूरह अनफाल आठवीं सूरत है और उसकी फोर्टी वन आयत वालमु अन्मा गनीन तुम मिनशीन फिल्ला खमूसा वलरसूल वलिलकरबा वलियतमा वलमसाकिन वबल सबील और एक और एक है थे अलहशर एक और लिख लें आप अलहशर का एक पोर्शन पढ़ लूँ फिफ्टी नाइन उसकी फिर एट और नाइन आए थे लिलफरा मुहाजरीन लदीनः उखरिजू मिन दियारिन वालिम व लदीन तबो दार दारईमान मिन कबलिम अच्छा अब इसके मायने हैं कि जान लो कि बेशक तुम्हारे मुनाफा किसी भी शय में से हो बस वो अल्लाह के लिए पाँचवा हिस्सा है और उसके रसूल के लिए और रिश्तेदारों के लिए और यतीमों के लिए मसाकिन के लिए और रास्ते के बेटों के लिए और फकर मुहाजिर फकराओं के लिए और वो लोग जो अपने दायरों से और अपने माल से निकाले गए और वो जो लोग जो ठहरे में पहले से दायरे में ईमान ईमान के दायरे में पहले से ठहरे में ईमान वाले तो मैं आपको ये दो तीन मैंने आपको रेफ्रेंस के छोटे छोटे से पोर्शन दिए हैं लेकिन बताना ही चाहूँगा कि ये आयत में अल्लाह कह रहा है तुम लोग जान लो वाहमु अन्नमा गन तुम मिनशय किसी भी शेय से तुमको मुनाफा हो किसी भी शे से मिन शय से मुनाफा हो जाए उसका पाँचवा हिस्सा अल्लाह के लिए है रसूल के लिए और ये ये कैटेगरीज़ हैं ये सारे जो मैंने पढ़े थे इस वक्त ये आठ कैटेगरीज समझ लें आप जुमरे अल्लाह रसूल यतीम फ़कीर मस्किन रास्ते के बेटे और जो ईमान के अंदर हिजरत कर जाएं वो फ़कीर और वो लोग जो पहले से ईमान में हिजत करके बैठे हुए हैं तो अल्लाह ताला ने ये बयान किया कि आपको अपने मुनाफे में से जो भी आप प्रॉफिट कर करते हैं नेट प्रॉफिट उसमें से पाँचवा हिस्सा यानी ट्वेंटी सौ में से ट्वेंटी इन आठ कैटेगरीज में डिस्ट्रीब्यूट कर दें अब आपको एक मिसाल के तौर तो सौ रुपये मुझे मुनाफा हो सिंपल सौ रुपये का तो उसपे से बीस रुपये मैं दे दूँ क्योंकि ये कैटेगरीज में अल्लाह कह रहा है पाँच पैसा दे दें मौन, मुनाफे में से तो बीस रुपये जब मैं दे दी तो मेरे पास कितने बचे जी अस्सी रुपये तो अस्सी रुपये मेरे अस्सी मेरे तो हो गए और बीस हो गए कैटेगरीज के लोगों के जिन कैटेगरीज के अल्लाह ने बयान किया है अब अगर मैं ये बीस रुपये ना दू तो ये मेरे पास क्या है बढ़ोतरी है ना ये भाई अगर आप किसी आदमी से जाके कोई चीज़ खरीदते हैं जो कि बीस रुपये की हो और उसको सौ रुपये दें और वापे वो सौ रुपये रिटर्न कर दे तो आपके भाई बीस रुपये तो काटो इसमें से मेरे नहीं बीस रुपये नहीं है तो जो बीस रुपये कैटेगरीज़ के, के हैं अगर आप वो नहीं देंगे तो वो इजाफा है आपके माल में जो आप बातिल तरीके से खाएंगे तो वो रिबा हो जाएगा बढ़ जाएगा इसका उससे ताल्लुक़ कुछ नहीं है जो बैंक का सिस्टम है और एक छोटा सा मैं फिर लेक्चर मैंने अगर डिटेल में दूंगा एक छोटी सी और आयत के पोर्शन में पढ़ रहा हूं बकरा टू की टू सेवेंटी फाइव में लिखा है कालू इन नमल बु मिसलु रिबा कालू इन नमल बु मित्ल रिबा तो अल्लाह कहता है जो लोग रिबा खाते हैं यानी जो बढ़ोती खाते हैं यानी सौ में से बीस रुपया उनको देना चाहिए था उन्होंने नहीं दिया तो उन्होंने खाया बीस रुपया खा लिया सौ उसको बढ़ौती सौ रुपये बीस रुपये जो बढ़ रहा वो खा लिया तो वो कहते हैं कालू इन नमल बाई कहते हैं बेशक जो डील है जो डील्स होती हैं सौदा जो बाजी सौदा करते हैं आप सौदा करते हैं डील करते हैं वो है मिसाल बढ़ोती की तो बैंक से आप डील करते हैं यानी किसी किसी की भी डीलिंग्स होती हैं आप अरब वर्ल्ड में चले जाएं उसमें अरब जूस हैं अरब क्रिश्चियंस हैं अरब एथीस्ट हैं वो बैंक से डीलिंग्स कर रहे हैं कोई उसको बढ़ोती नहीं कह रहा है वो कह रहा है हैं बैंक से क्या कर रहे हैं डील बाई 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 कर रहे हैं लेन देन अलाई तो वो अरबी में इस्तेमाल कर रहे हैं वर्ड और आपके जब बैंक की देखें उसमें ट्रांजेक्शन एक वर्ड है वो भी उसको भाई कहते हैं कि भाई वो डील करते हैं कि भाई हमारे आप बैंक में अगर आप पैसा जमा करेंगे तो इस पैसे का आप हमारे पास जमा करेंगे तो हम आपको इतना उसका इंटरेस्ट कह लें जो भी कहें वो प्रॉफिट है क्योंकि हम उससे जो भी बिजनेस करें जो भी करें वो आपने एग्री कर लिया उसकी टर्म्स एंड कंडीशन को आपने साइन किया आपस के आपके दरमियान क्या हो रही है डील हो रही है आप समझ डील हो रही है इसका कोई तालु ये ऐसा जैसे कहने को साहब उस पर कोई, कोई लॉस नहीं हो भाई ये मेरा घर है हैं मैं घर किराए पे दे दूं ये घर मेरा रहेगा पैसा लिए जा रहा हूं मैं उससे और इसकी वैल्यू भी बढ़ रही है गाड़ी है टैक्सी बना दी मैंने किराए पे चला रहा हूँ इसी तरह पैसा जब बैंक पर रखाते हैं तो वो उससे उससे आप आगे वो करते हैं वो उस रखाने के आपको रेंट पे पैसा दे रही हूँ समझ लिया आप फिलहाल ये समझे अगर वो बीस रुपया मैं नहीं दूंगा तो वो बढ़ोती हो जाएगी और जब बढ़ोती हो जाएगी तो मैं बढ़ोती खाऊंगा तो वो रिबा खा लूंगा तो यहाँ जो मैंने आयत पढ़ी थी वो ये थी कि उन्होंने पकड़ लिया व व अखल वह अन व अकम अमवाल से बिलबातिल वतिलकाफ़िन मिन आदाबन अलीमा और उन्होंने बढ़ौती को पकड़ा यानी मुनाफे का पाँचवें हिस्से को और तहकीक उसके बारे में वो मना किए गए थे और इन्होंने लोगों को जो ज़ुमरे में आते हैं उनका माल बातिल के साथ खाया और उनमें से काफिरों के लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखी है। तो ये आयत आपको इसलिए बैकग्राउंड समझाना ज़रूरी था कि लोगों ने वही देखिए अन एकवल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ़ वेल्थ हो जाएगी कि अल्लाह ने सौ में बीस रुपया कैटेगरीज़ का रखा हुआ है अगर आप वो शेयर नहीं करेंगे तो वो पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन गलत हो जाएगा तो अब देखिए ये जो ईमान वाले हैं जो कुरानी आयत को फॉलो कर रहे हैं उनको ये करना चाहिए था इसमें जूस का कोई कनेक्शन नहीं है क्रिश्चियंस का नॉन मुस्लिम का कोई कनेक्शन नहीं है जूस जो हैं क्रिश्चियन जो हैं हिंदूज हैं बुद्धिस्ट हैं थी, जितने लोग हैं वो अपने पैसा कुरान को पढ़ के थोड़ी प्रॉफिट में से शेयर कर रहे हैं हम ईमान ला रहे हैं आयात पर हमको अल्लाह कह रहा है कि तुम सौ में बीस रुपये जो है कैटेगरीज को दो तो अल्लाह ताला ने सिवाय एक आयत के ईमान वालों को जितनी आयतें हैं रिबा की बढ़ोती की वो ईमान वालों को एड्रेस किया अल्लाह ने ईमान वाले ईमान वालों को अल्लाह ने देखिए नेक्स्ट ईमान लाए हो अल्लाह का तकवा करो और छोड़ दो जो रिबा बढ़ोती में से है यानी मुनाफे का पांचवा हिस्सा अगर तुम ईमान वाले हो अगर आपके पास वो कंपाइल हो गया है बढ़ता जा रहा है आपके पास तो अल्लाह क्या है उसमें छोड़ दो तुम जो फर्ज करिए दो ढाई परसेंट तो आमतौर तो पर लोग खर्च कर ही रहे हैं ना ट्वेंटी में से ढाई कर रहे हैं साढ़े सत्रह जमा होता जा रहा है आपके पास तो अल्लाह कह रहे अब जमा हो गया बाकी इसको भी छोड़ो क्यों पकड़ के रखा हुआ है वह खिताब किसको कर रहा है तो ये नॉन मुस्लिम कहाँ से आ गए ये बैंकिंग सिस्टम दुनिया के कह उन्होंने बना अब उनका क्या ताल्लुक वो तो डील है बैंक से तो डील है तो अल्लाह भी कह रहे है, कालू इन्नमा मिसलुर वही कहते हैं जो जो बढ़ोती खा रहे हैं यानी बढ़ोती खाने वाले लोग ये कह रहे हैं कि डील जितनी दुनिया में डील है एक खास डील है अलबाई अलबाई कहते हैं खास डील मिसल रिबा यह है मिसाल रिबा की बैंकिंग के जो सिस्टम है यह मिसाल है रिबा की कौन कह रहे हैं जो रिबा खा रहे हैं जो ट्वेंटी रुपीज खा रहे हैं हंड्रेड ट्वेंटी खा रहे हैं लेकिन क्या कह रहे हैं कालो इन नम बाई के बेशक ये बाई खास बाई कौन सी है बैंकिंग ट्रांजैक्शन या जो भी है उसकी वो है मिसल रबा ये रबा जो खा रहे हैं तो ये ये अल्लाह ने बता दिया जिसको अल्लाह कहता है बई को अल्लाह ने हलाल करा हुआ है और बढ़ोती को हराम किया हुआ है जितनी भी ट्रांजेक्शन्स हैं लॉफुल वो, वो वो हलाल है लेकिन रिबा खाने वाले कहते हैं ये ये जो डील है बैंकिंग की आप बा, बात बात करते कहते हैं है, बैंक के ट्रांजेक्शन या बैंकिंग सिस्टम जो ये, ये डील्स है ना ये क्या है कहना यही तो है रिबा यही कुरान में कह रहे यही कह रहे हैं वो लोग एग्जैक्टली यही लिखा हुआ कुरान में यही लोग कहते आ रहे हैं तो बहरहाल तो अब अल्लाह ने कहा तुम छोड़ दो जो बाकी रह गया है जो बाकी है छोड़ दो अगर देखिए आय शुरू होती है यादीन या आमनु ए लोगो जो ईमान लाए आमनु तकुल्ला तको अख्तियार करो अल्लाह का मिनर रेबा और छोड़ दो बाकी जो है रेबा से इनकुन तुम मोमिन और एंड भी होती है कि अगर तुम मोमिन हो ईमान वाले और फिर आखिर में मोमिन यानी इतनी स्ट्रोंग विधिन में कह रहा हो सारी आयत रिबा की जो है बढ़ोतो की वो ईमान वालों से ईमान वालों से अल्लाह कह रहे हैं कह रहे अगर तुम ईमान वाले तो छोड़ दो जो तुम्हारे बाकी है तो क्योंकि इसको बहुत ही जरूरी था आपको समझाना अब देखिए जब अल्लाह ने कहा छोड़ दो जो बाकी है नेक्स्ट शायद की टू की टू से फैलू फू बर बिहस वन तुप तुम फलकुम रू अमाल लतदलमून वमून बस अगर तुम नहीं करोगे यानी बड़ौती में से जो बाकी है वो नहीं छोड़ोगे पांचवा हिस्सा जो छोड़ने का है बस अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से जंग का ऐलान है और अगर तुम लौटोगे बस तुम्हारे लिए तुम्हारे अमवाल के सर हैं न तुम जुल्म करो और नहीं तुम जुल्म किए जाओगे अब आप देखिए ये आया जंग जंग का लफ्ज आया जंग का लफ्ज जो आया इस अभी तक हम पढ़ते आ रहे थे पैसे से रिलेटेड बातें मैंने आपको शुरू में बताई थी अब आया कि जो तुम्हारे पास पैसा या वो माल जो कि जुमरे के वालों का है वो आपके पास अपने पैसे में बढ़ के बढ़ गया है जो बाकी है उसको आपने रिटर्न करना है टू द कैटेगरीज वापस जुमरे में दे, दे दें आप और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप समझ लें अल्लाह और उसके रसूल की जंग का नोटिस ले लें आप किससे कर रहे हैं अल्लाह ताला जंग जी ईमान वालों को एड्रेस किया भाई ये क्योंकि ईमान वालों को अल्लाह ने कहा सौ में से बीस रुपए आप मतलब <laughs> नॉन की बात नहीं हो रही यहां आपसे कहा जा रहा है बैंकिंग सिस्टम से कोई कंसर्न तो डील है या आप ईमान वाले हैं आपको हंड्रेड में से एटी आपका है जो अल्लाह कह रहा है वो आपका रूस जो है सर जो है हेड जो है वो एटी है ट्वेंटी जो है का है और वो आपने पाइल अप कर चुके हैं तो उसमें से वो कह रहा है कि आप वापस लौटा दे दे बाकी और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो अल्लाह और उसके रसूल का जंग का ऐलान आपसे यह समझना है ये समझ आपने ईमान वालों से ये जंग का लेक्चर हो रहा है आज आप जंग कर कतल करने जा रहे कतल करना चाह रहे हैं दूसरे को अल्लाह आपको मानना चाह रहा है क्योंकि अल्लाह ने आपसे कहा है जंग आपसे करेगा वो ये नोटिस देगा ये नहीं कि सिर्फ नोटिस दिया अल्लाह ताला नोटिस दिया जाता है तो क्या होता है भाई पहले एक वार्निंग दी जाती है कि मेक श्योर के यू रिटर्न द मनी इफ यू नॉट तो अल्लाह का है वो नोटिस और रसूल का जंग का आपसे और कोई फौजें नहीं बनाई उसने कोई मोमिन तुम जाके तुमसे मोमिनों से कह रहा रहे तुमसे जंग होगी और अल्लाह उसके रसूल की जंग तुमसे अब जाहरी बात है कि वो कैसे मोमिन है कि सूर्य मुनाफिकून में आगे सिक्सटी थ्री में सेवन में लिखा हुन यकुलना तक अला मन वला किन्नल मुनाफिक है और वही तो लोग हैं जो कहते हैं तुम नहीं इन मोमिनों पर खर्च करो जो अल्लाह के रसूल के नज़दीक हैं यहाँ तक कि वो बिखर जाएँ, डिस्पर्स हो जाएँ, स्कैटर्ड हो जाएँ अल्लाह के लिए आसमान और ज़मीन के ख़जाने हैं और लेकिन मुनाफिक नहीं समझते अब देखिए ईमान वाले कुरान मजीद में एक याद रखें जब अल्लाह ईमान वालों खिताब करता है तो इसका यह मकसद होता है कि वो लोग वो लोग हैं जो ईमान ला रहे हैं लेकिन हमारे इसी कुरान मजीद में अल्लाह ने ईमान वालों को यह भी कहा ईमान वालों ईमान लाओ यानी आयत में ऐसे भी लिखा है तो कुरान मजीद में ईमान लाने के बाद अल्लाह कहे कुफुर भी कर रहे हैं फिर कुरान में ये भी लिखा है ईमान लाए ईमान के बाद वो मुनाफत भी कर रहे हैं तो ये जो आयत है इसमें अल्लाह कह रहा है जो जो लोग इसमें जो आखिर में लिखा ये आ, नहीं समझते ये वो लोग हैं जो आयत के ईमान भी लाए हैं मुनाफिक कौन होता है जो ईमान भी लाता है तो इसके मायने ये हुए कि हमारे जो जो ये बढ़ोती जो खा रहे हैं ये एक्चुअली इन द ईमान वाले मुनाफिक हो गए ईमान वाले तो हैं ये लेकिन अंदर से क्योंकि अगर अगर जुमरे के का माल खा रहे हैं रिबा खा रहे हैं तो ये बेसिकली मुनाफिक हो गए कहते हैं मोमिनों पर खश्ती करो ताकि ईमान वाले जो एक्चुअली ईमान वाले अल्लाह की नजर में वो बिखर जाए तो अल्लाह ने जो सिस्टम बनाया था कि आप इस तरह शेयर करेंगे कैटेगरीज में वो अगर नहीं करा उन्होंने तो उससे क्या रिजल्टेंट हुआ कि वो मुनाफिक हैं जो पैसे, पैसे को अनईक्वली डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूशन में अनईक्वल आ रहा है जिसकी वजह से इक्वालिटी नहीं आ रही तो कहने को ईमान वाले हैं वो हमारे अंदर ही तो है मुनाफिक कौन है भाई अगर मैं आपसे कहूँ कि मुनाफिक जूज है क्या या नॉन मुस्लिम मुनाफिक है तो ईमान वालों को ही कहा गया तुम दो कैटेगरी में के अंदर डिवाइड करो और ईमान वाले के विदन के अंदर जो मुनाफिक है वो नहीं कर रहे विदिन जो है ईमान वाले जो हम सब तो हम ईमान वाले समझे सब ईमान वाले हैं अब अगर शेयर नहीं कर रहे तो भी जो मुनाफिक हैं और वो कह भी रहे हैं कि उनमें से वही लोग हैं जो कहते हैं तुम इन्हें इनको मोमिनों पर खर्च ना करो जो अल्लाह के रसूल के नज़दीक हैं यहाँ तक कि वो बिखर जाएं इस हो जाए अल्लाह के लिए आसमा और ज़मीन के खजाने हैं। और लेकिन मुनाफिक नहीं जानते तो मुनाफिक इसके माने ईमान वालों में जो लोग मुनाफिक हुए वो खर्च नहीं कर रहे विद इन दी बिलीवर्स मगर अल्लाह ने उनको हमेशा मुनाफिक कर ईमान वाले करके कहा ईमान वालों बाया जो है छोड़ दो ईमान वाले अगर तुम नहीं छोड़ोगे तो तुम्हें अल्लाह रसूल की जंग का ऐलान है तुम्हारे खिलाफ बात समझ में आ रही मैं क्या कहना चाह रहा हूँ तो ये ईमान वालों से रिलेटेड है